बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज और आने वाले मज़ीद 1 से 2 रोज़ के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और मुल्क भर में बारिशों के नए सिलसिले की वजह से मुल्क के कौन से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। महकमा डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आज और आने वाले मज़ीद 1 से 2 रोज़ के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। ताहम इस दौरान बारिशों के इस सिलसिले की वजह से शुमाली बलूचिस्तान, खैबर कश्मीर, गिलगित और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान शुमाली इलाकों में शदीद बर्फबारी का इम्कान है। इस सिलसिले के ज़ेर असर खैबर कश्मीर, गिलगित के तमाम इलाकों में बारिश और बर्फबारी, जबकि पंजाब के बालाई और वस्ती इलाकों में गरज चमक के साथ अच्छी बारिश का इम्कान है। ताहम आने वाले 24 घंटों के दौरान लाहौर, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मनिबाउद्दीन, हाफिजाबाद, ओकाला, साहिवाल, सरगोदा, झंग, फैसलाबाद, भक्कर, मियांवाली, जहलम, शेखुपुरा, कसूर, चकवाल, नूरपुर थल, अटक, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान चंद मकामात पर तेज़ बारिश और ज़ालाबारी भी हो सकती है। इस दौरान जनूबी पंजाब के इलाकों डेरा गाजी खान, राजनपुर, मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, खानेवाल, लोधरा, बहावलपुर, भावनगर, मेलसी, वाड़ी, लिया के इलाकों में हल्की से दरमियानी दर्जे की बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। इस दौरान रहीम खान, सादिकाबाद, कानपुर में भी चंद मकामात पर हल्की बारिश हो सकती है। जबकि इस दौरान बात करें सिंध की तो सिंध के तमाम इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। इस दौरान सखर, खैरपुर और घोटकी में चंद मकामात पर हल्की बारिश हो सकती है। जबकि बलूचिस्तान के शुमाली इलाकों जिसमें कोयटा, ज़ोब, किला सैफुल्ला, बारखान, सिब्बी, कोल्लू, चमन, लौराई, पेशीन के इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और ऊंचे पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। जबकि बारिशों का एक और ताकतवर सिलसिला 24 फरवरी से मुल्क में दाखिल होगा, जिसकी शिद्दत काफ़ी अच्छी लग रही है।